हेलो दोस्तों, ये हमारे पास एक पुराने मॉडल की साइन आई है। आप देख सकते हैं होंडा साइन। तो अभी इस गाड़ी के अंदर आवाज़ आ रही है और गाड़ी पिकअप नहीं ले रही। तो पहले आप इसकी आवाज़ सुनिए, मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। इंजन के अंदर से आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा है। लेकिन एक बात है, गाड़ी स्मोक नहीं दे रही, बिल्कुल भी गाड़ी धुआं नहीं दे रही। और गाड़ी के अंदर से इतना आवाज़ आ रहा है और गाड़ी पिकअप नहीं ले रही। कस्टमर के कहने के हिसाब से गाड़ी पिकअप नहीं ले रही और आवाज़ आ रही है, लेकिन गाड़ी स्मोक नहीं कर रही। इसका पहले भी हाफ इंजन का काम हो चुका है। तो अभी इसका हम पूरा इंजन खोलेंगे, फुल इंजन खोलेंगे। लेकिन जो लोग जानकारी रखते हैं वो ज़रूर कमेंट करके बताएं कि इस गाड़ी के अंदर क्या दिक्कत होगी। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल पे जाएं। धन्यवाद। तो अभी ये साइन का पूरा इंजन जो हमने खोला था, उसके अंदर जो आवाज़ आ रही थी वो क्यों आ रही थी मैं आपको दिखाता हूँ। तो 3 चीज़ें मैंने देखी गाड़ी के अंदर दिक्कत थी। यहाँ पे देखिए आप, ये वाला जो वाल है साइलेंसर साइड है, एग्जॉस्ट वाल। तो सबसे पहले जो इसका ये सरफेस होता है, आप देख सकते हैं पूरा ख़राब हो गया है, यहाँ से भी निकल नहीं रहा है, आप देख सकते हैं। तो एक तो इसके अंदर दिक्कत थी, इसी के कारण गाड़ी आवाज़ कर रही थी, क्योंकि ये सरफेस ऐसी आती है। आप देख सकते हैं ये इनलेट है और ये एग्जॉस्ट है, पूरा यहाँ से आप देख सकते हैं पूरा ख़त्म हो गया है ये। तो एक तो ये प्रॉब्लम थी गाड़ी के अंदर, अब ये निकल नहीं रहा, यहाँ से इसे काटना पड़ेगा। अभी आपको दूसरी दिक्कत दिखाता हूँ जो हमारी है क्रैंक के अंदर। तो इसका हाफ इंजन का काम किसी ने किया था, अभी हमने इसका फुल खोला इंजन कि आप देखिए इसके अंदर भी प्ले है, साइड प्ले, और आवाज़ भी आ रही है। मैं आपको सुना देता हूँ। तो ये क्रैंक भी यहाँ पे ख़राब है और इसके साथ साथ ये जो बेरिंग है इसके अंदर भी दिक्कत है। इसका आप साउंड सुनिए। तो ये बेरिंग भी ख़राब है, हमारा ये कनेक्टिंग भी ख़राब है। 9700 CB साइन होंडा, पूरा इंजन इसका फिट कर दिया। अभी आप इसकी आवाज़ सुने। ये गाड़ी एक सेल में स्टार्ट हो गई, अभी आप सुन सकते हैं।